हेलो, नमस्कार दोस्तों। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फार्मा विद विक्रम में। आज हम बात करेंगे मॉन्टीवॉक एलसी टैबलेट्स के बारे में। इस टैबलेट्स को किन किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स, डोज, कंपोजिशन, प्राइस। इस वीडियो में इस टैबलेट्स का पूरा रिव्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो बात करते हैं इस टैबलेट्स के बारे में। ये जो टैबलेट्स है ये वोकार्ड कंपनी का प्रोडक्ट है और इसमें जो है 2 तरीके के मॉलिक्यूल्स डाले गए हैं। इसमें पहला मॉलिक्यूल्स जो है वो मोंटेलुकास्ट सोडियम और दूसरा लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड है। इसमें जो मोंटेलुकास्ट है वो 10 mg में है और लिवोसिट्राजिन 5 mg में होता है और इसके 10 स्ट्रिप की जो प्राइस है वो 197 रुपये है। ये जेनरिक मेडिसिन है और ये टैबलेट जो है आपको प्रत्येक मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। अगर आपको ये टैबलेट इस नाम से नहीं मिलती है तो इसका कंपोजिशन बताकर आप अन्य कंपनी की भी ले सकते हैं। और ये टैबलेट्स जो है ये एलर्जी के लिए बहुत ही अच्छी टैबलेट्स है। अगर आपको स्किन प्रॉब्लम है, एलर्जी है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, जुखाम है, सर्दी खांसी है, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, अगर लोगों को मौसम चेंज होने पर नाक से पानी आने लगता है, छींकें आने लगती हैं, आँखों से पानी आने लगता है, तो उस स्थिति में इस टैबलेट्स का इस्तेमाल जब किया जाता है तो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। अगर आपको खुजली की समस्या हो तब भी इस टैबलेट्स का आप प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको खांसी की समस्या होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी ठीक नहीं हो रही है एलर्जी के कारण, तो उस स्थिति में भी ये टैबलेट जो है बहुत ही अच्छा वर्क करती है। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति को दिन में 1 टैबलेट शाम के समय ली जाती है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति इसे दिन में ले लेता है तो उसे सुस्ती, नींद आने की समस्या हो सकती है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो साइड इफ़ेक्ट्स में जैसे कि सुस्ती आना, उल्टी, सिर दर्द, पेट में दर्द, गले में खराश आदि साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा अन्य कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी आपको देखने को मिले तो इस दवाई का सेवन बंद करके तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिलें। तो आज मैंने इस वीडियो में आपको मॉन्टीवॉक एलसी टैबलेट्स की जानकारी दी है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।